दिल धक धक। अरे अरे सॉरी, मेरे को लग रहा है मैं गलत गाना गा रही थी। बात तो सही है। क्योंकि यार हम साइंस पढ़ रहे हैं और साइंस में हम इसको धक धक नहीं, हम इसको लबडब साउंड कहते हैं। तो कभी तुमने सोचा कि लबडब साउंड आती कहाँ से? तो आओ मैं तुम्हें बताती हूँ। तो हमारी पहली साउंड है लब। लब को हम कहते हैं S1 साउंड। ये साउंड आती है एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल और एक किन वाल्व्स के बंद होने से आती है। ये आती है मिट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व के बंद होने से। हमारी दूसरी साउंड है डब। डब जो है हमारी आती है वेंट्रिकुलर सिस्टोल के एंडिंग में और ये आती है अयोटिक और पल्मोनरी वाल्व के बंद होने से। तो आज के बाद इसे धक धक नहीं, दिल लब डब करने लगा।